आप में हिम्मत है तो यह बताओ, इसे काट करने के बाद ब्रेड निकलेगा या साबुन? जिनको लगता है इसके अंदर ब्रेड निकलेगा वह लोग लाइक करके कमेंट में बी लिखें, और जिनको लगता है इसके अंदर साबुन है वह लोग सब्सक्राइब करके कमेंट में एस लिखें। चलो काट कर देखते हैं। बड़े बड़े सेलिब्रिटी को सभी लोग लाइक करते हैं। आज देखते हैं माँ के लिए कौन कौन लाइक करके और चैनल सब्सक्राइब करके ये वाला इमोजी कमेंट करते। दोस्तों ये तो केक था जिसका जवाब सही था, वह कमेंट कीजिए।